ये दोस्तों DTBS है। इस पे वीडियो तो आ रहा है लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है। ये देख सकते हो, वॉल्यूम फुल करके रखा है, टीवी में कोई आवाज़ नहीं दे रहा है। ये रिसीवर की दिक्कत है, कार्ड में प्रॉब्लम है इसकी। हम चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है इसमें। जब हम सप्लाई चेक कर रहे हैं, कोई वोल्टेज की दिक्कत तो नहीं है। वोल्टेज के चक्कर में भी हो सकता है ऐसे। जो हमारा 4558 IC है, इसमें से आवाज़ आते हैं। जब हम चेक कर रहे हैं पकड़ के, तो मेन जो IC है उससे दो कंडेंसर PF लगा है, PF भी बोलते हैं। तो उससे हम एग्जाम्पल लगा के इसके आउटपुट में दे देंगे। सीधा काम है, आसान काम है। और IC के चक्कर में होता है, जो 4558 IC है, तो हमें IC चेंज नहीं कर रहा है। IC चेंज करने से भी सही हो जाता है। तो हम वहाँ से काट लगा के, ऊपर वाला पिन की टांग काट लगा के उस पर जोड़ दिया है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ये हो गया हमारी रिसीवर, अब पैक कर दिया।